असलाक वरहतुल्ला वरक जनाब बाबू भाई सोपारी वाला गर्ल्स प्राइमरी स्कूल कक्षा छः विषय हिंदी आज हम आगे देखेंगे पुनरावर्तन भाग पाँच जिसमें आज हम देखेंगे पहला प्रश्न समानार्थी शब्द लिखिए तो चलो बच्चों देखें. पहला हम देखेंगे पहेली पहेली का मतलब समस्या पहेली समस्या दूसरा है तन तन यानि शरीर तन शरीर हस्त हाथ हस्त हाथ भूतल धरती का ऊपरी भाग फिर से देखें पहेली समस्या पहेली समस्या तन शरीर हस्त हाथ भूतल धरती का ऊपरी भाग अब हम आगे देखें वन यानि जंगल वन का मतलब जंगल वन जंगल उगना यानि उत्पन्न होना उगना उत्पन्न होना नदी यानी सरिता नदी सरिता झरना झरना का क्या आएगा निर्झर झरना का मतलब निर्जर घना बहुत घना याने बहुत रखवारे रखवाले रखवारे याने रखवाले फिर से हम देखें वन याने जंगल उगना याने उत्पन्न होना नदी सरिता झरना निर्जर घना बहुत रखवारे, रखवाले चलो अब हम आगे देखें मनमानी, यानी मन के अनुसार मनमानी, यानी मन के अनुसार सदा हमेशा सदा हमेशा विचित्र अनोखा विचित्र यानी अनोखा सेवक नौकर सेवक का मतलब नौकर शेर भ्रमण शेर यानि भ्रमण सुस्ती यानि आलस फिर से देखे मनमानी मन के अनुसार सदा हमेशा विचित्र यानि अनोखा सेवक का मतलब नौकर शेर यानि भ्रमण और सुष्टि यानि सुस्ती यानि आलस अब हम आगे देखें तनिक तनिक का मतलब क्या होता है जरा तनिक यानी जरा प्रजावत्सल मतलब प्रजा प्रेमी प्रजावत्सल प्रजा प्रेमी स्वयं यानी खुद स्वयं का मतलब खुद यथासंभव जहाँ तक संभव हो यथासंभव का क्या मतलब है जहाँ तक संभव हो भ्रमण करना घूमना भ्रमण करना यानी घूमना लगन यानी प्रेम फिर से देख ले तनिक जरा प्रजावत्सल प्रजा प्रेमी स्वयं यानी खुद यथा संभव यानी जहाँ तक संभव हो भ्रमण करना यानी घूमना और लगन यानी प्रेम आगे देखे प्रभावित होना क्या आएगा असर पड़ना प्रभावित होना असर पड़ना थकावट थकावट यानी थकान थकावट थकान वजह, वजह यानी कारण राजी होना यानी प्रसन्न होना कमजोर निर्बल कमज़ोर यानी निर्बल दिक्कत दिक्कत यानी परेशानी फिर से चलो आगे देखें फिर से प्रभावित होना असर पड़ना थकावट थकान वजह यानी कारण राजी होना मतलब प्रसन्न होना कमजोर यानी निर्बल दिक्कत यानी परेशानी आगे देखें शर्मिंदा मतलब लज्जित शर्मिंदा यानी लज्जित हिस्सा भाग हिस्सा का मतलब भाग उम्दा उत्तम उमदा यानी उत्तम किस्म प्रकार प्रताप परिणाम प्रताप यानि परिणाम राजकोष यानि राजा का खजाना फिर से देखें शर्मिंदा यानी लज्जित हिस्सा मतलब भाग उमदा यानी उत्तम किस्म यानि प्रकार प्रताप यानि परिणाम राजकोष यानि राजा का खजाना बच्चों ये सारे शब्दार्थ आपको याद भी करने हैं और साथ में आपकी कापी में भी लिखने हैं आगे हम नया प्रश्न देखें निम्नलिखित शब्दों को शब्द कोश के क्रम में लिखिए यहाँ हमें शब्दकोश को क्रम में लिखना है जिसमें हमें दिया है पूजन पतला चिड़िया पेड़ नदी कांटे पक्के और पानी तो हमें शब्दकोश के क्रम में लिखने हैं तो पहला क्या आएगा कांटे तो हम यहाँ पहला लिखेंगे कांटे फिर क्या आएगा चिड़िया नदी पक्का पतला फिर पानी पूजन और छेले क्या आएगा पेड़ ठीक है फिर से देखें पहला आएगा कांटा चिड़िया नदी पक्का पतला पानी पूजन और पेड़ बच्चों ये सारे प्रश्न के उत्तर आपको आपकी कापी में सुंदर अक्षरों में लिखने हैं और याद भी करने हैं थैंक यू